27वां पारा जी, सूरह व नजम से शुरू कर लेते, स्टार्टिंग से। أحمده وأصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. سورة والنجم یہ مکی سورت ہے اور مکی جو ماحول تھا اور وہاں کے جو عقائد تھے ظاہر ہے وہ اس میں زیر بحث ہیں. تو کفار کے بعض عقائد کو ذکر کر کے ان کا جواب دیا گیا اور بعض کو پھر ڈائریکٹ سوال کو کوٹ کیے بغیر ان کا جواب دیا گیا, چونکہ وہ یہ کہتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھے بھلے تھے کہ پھر آپ بھٹک گئے اور بد مذہب ہو گئے, اپنے باپ دادا کے مذہب سے پھر گئے, صابی ہو گئے, یہ اس قسم کی باتیں تھیں. ان کا جواب دیا گیا والنجم اذا ہوا, قسم ہے ستارے کی کہ جب وہ ڈوبتا ہے, یعنی ستارہ یہاں والنجم سے وہ کہتے ہیں سورج چاند جب آپ کو ڈوبتے نظر آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اسی اللہ نے جو ہے وہ یہ نظام بھی بنایا ہے کہ آپ کے سامنے ایک چیز آتی ہے اور وہ آگے پیچھے نہیں ہوتی, اور ٹھیک اسی جگہ سے روز آپ کو غروب ہوتے نظر آتی ہے اور آپ کو ایسا ممکن نہیں کہ وہ وہاں سے آتے ہوئے پھر وہ ٹرن کر دے اپنے متعین جس طرح اس نے آربٹ بنائے ہوئے اور ان میں ان چیزوں کو رکھا ہوا ہے, اسی طرح اللہ پاک نے اپنے رسول کو بھی, چونکہ حضور کا تعلق رسالت کا تعلق اس نظام کے ساتھ. ما ضل صاحبکم, نہیں بھٹکے تمہارے ساتھی. صاحب جو ہے اصل میں وہ بندہ ہوتا ہے کہ جس کا صغرا کبرا آپ کے سامنے ہوتا ہے, آپ کے سامنے آپ کے ساتھ وہ رہتا ہے, پلتا بڑھتا ہے, اس کا کریکٹر آپ کے سامنے ہوتا ہے, تو وہ ہوتا ہے اصل میں صاحب. یہ جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اللہ پاک نے استعمال کیا سورہ توبہ میں کہ اذ قال لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا, جب انہوں نے اپنے صاحب سے کہا, یہ لفظ صحابی اصل میں وہیں سے پھر بنا ہے, تو انہوں نے اپنے صاحب سے کہا. اب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہم عمر تھے, آپس میں ایک آدھ سال کا فرق تھا, ہم عمر تھے دونوں, اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے اعلان نبوت سے پہلے بھی حضور کے دوست تھے, اور جب حضور نے اعلان نبوت کیا تو یہ لے کے قافلہ تجارتی قافلہ گئے ہوئے تھے شام, تو واپس آئے تو انہیں پتہ چلا کہ حضور نے یہ دعویٰ کیا. اچھا بات صاحب سے چلی ہے, لیکن پھر وہ جو اس سفر آخری جو سفر تھا ان کا, اس سفر میں جو ہدی پڑھتے گئے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس ہدی میں وہ یہ کہتے گئے کہ اللہ تیرے پاس ہمارے لیے کوئی نبی نہیں, یعنی تو نے اس طرف تو اتنے نبی بھیج دیے اور ہمارے لیے کوئی نبی نہیں. تو جب پلٹ کر آئے اور آپ کو کہا گیا کہ آپ کے صاحب نے اعلان نبوت کر دیا ہے, تو ان کے تو دل کی آواز تھی نا. حضور فرماتے ہیں سب کو میں نے اسلام پیش کیا ہے جبکہ وہ بکر خود آیا,
यानी जो उनकी डिमांड थी वो खुद ही में कहते रहे, अल्लाह पाक ने उनके आने से पहले पूरी कर दी। अब उनको कौन रोक सकता था ईमान लाने से कि हमारे अंदर एक नबी आ गए। तो साहब का मतलब होता है वो बंदा जिसका किरदार तुम्हारे सामने हो। तो कहा ये तुम्हारे सामने, तुम्हारे अंदर पले बड़े हैं, माज़ल्ला साहिबुकुम व मागावा, तुम्हारे साथी ना तो भटके। अच्छा भटकना ये होता है कि टोटली बंदा कंफ्यूज हो जाए कि जाना किस तरफ, गाड़ी खड़ी कर ले, खुद खड़ा हो जाए और फैसला ना कर सके कि मैंने कि, इसको करते हैं गुम करदा है राह, वो राह छोड़ दी उन्होंने, भूल गए किस रास्ते पे जाना। एक वो है कि उन्होंने मुतय्यन कर लिया कि मैंने इस रास्ते पर जाना जबकि वो रास्ता गलत था। आप जा रहे हो, आपने जाना दुबई, आपको पता नहीं आप अलैन वाली रोड पे चढ़ गए, तो ये गवाह है। शैतान क्या करता है, गवाह और अगवा करता है, यानी वो इंसान जो शैतान के कब्जे में चला जाता है और उसका उसकी बात मानता है, वो एक रास्ते पे चल रहा होता है, उसके डे एंड नाइट गुजर रहे होते, खा पी रहा होता है, शादी ब्याह सारे मामूलाते जिंदगी, इसका मतलब है कि उसका एक सेट पैटर्न होता है और एक रास्ता होता है। ऐसा नहीं कि वो पागल हो गया, उसे पता है मैंने क्या करना, वो सारे काम कर रहा होता है, एक राह चला रहा, मगर वो गलत राह होती है। तो दल्ला और गवाह दोनों अल्लाह ने इस्तेमाल की है। मा दल्ला साहिबकुम, ना तो वो शशदर होकर खड़े हो गए, उन्हें पता ही को नहीं किस रास्ते पे जाना है, और ना ही वो जिस रास्ते की तरफ दावत दे रहे हैं वो कि गलत रास्ता है, वो उस गलत रास्ते पे चले। वह मायन थे कुआनिल हवा, और दीन के नाम से जो चीज भी वो पेश करते हैं और गुफ्तगू करते हैं वो उनकी ख्वाहिश नफ्स नहीं होती। इन हुआ इल्ला वाहयुन यूहा, वो लाजमन वही होती है जो के की गई होती है, उसमें अपने उसके चैनल्स हैं। बाज़ दफा वो बराह रास्त राबता मिल जाता है, बाज़ दफा जबराइल लेकर आते हैं, बाज़ दफा अल्लाह पाक अपने रसूल के दिल में जो है वो बात डालता है। इस तरह फरमा इज़ौहा रब्बो का इला नहल, जब तेरे रब ने शायद की मक्खी की तरफ वही की, तो उसके अंदर अल्लाह ने इनबिल्ट जो है वो सिस्टम रख दिया है कि भाई ये इस तरह से तूने लेना है शायद, और इस तरह से स्टोर करना है, इस तरह से छत्ता बनाना है, इस तरह से उसका ये सारी क्या, जबराइल नहीं आए, उसके अपने अंदर अल्लाह पाक ने वो रख दी है एक चीज। इसी तरह उम्मे मूसा जो थी उनके पास जबराइल नहीं है, उनके दिल में ये बात डाले कि दरिया में डाल दो और तुम्हें वापस मिल जाएगा। जैसे बंदा कहता है यार मेरा दिल कह रहा था कि ये चीज मिल जाएगी, मेरा दिल कह रहा था कि ये काम कारोबार, ये वो चीज है दिल में डालना। इस तरह शैतान के बारे में फरमाया कि यूहूना बादु मिला बादिन जुखरफल कौल गुरूरा, ये एक दूसरे की तरफ वही करते, यूहूना वही करना, यानी इशारे कनाए से उसके दिल में बात डालते। तो दिल में बात डालना वही के मानों में आता, शैतान यूहूना बादु मिला बादिन जुखरफल कौल, एक मुलम्मा चढ़ाई हुई बात, गलत बात को वो इस तरह से पेश करते हैं जैसे वो बहुत बड़ी कामयाबी है और वो बंदा उसको ले लेता है। तो इसमें एक तो ये होता है कि अल्लाह पाक बराह रास्त अल्लाह की सौत कदीम में हुजूर सुने, हुजूर फरमाते ये सबसे मुश्किल वही होती थी, अल्लाह पाक की सौत कदीम को जब सुनाया जाता था तो ये वही सबसे मुश्किल मेरे ऊपर होती थी, और यही वो वही होती थी कि जिसमें ऊंटनी भी जो है वो बैठ जाती थी उस बोझ की वजह से और अपनी गर्दन बेबसी से जमीन पर डाल देती थी, जिसमें हुजूर उसी कैफियत में ऊंटनी से फिर उतर आते थे ताकि उसका बोझ हल्का हो, ये सबसे वजनी वही थी। दूसरी होती जबराइल, जैसे हाँ मैं आपको कुरान पढ़ के सुना रहा हूं, ऐसे जबराइल कुरान लाते थे, तलावत फरमाते थे। और तीसरी सूरत यह होती है कि वही की कि अल्लाह पाक दिल में नबी के डाल देता ये काम करना है। अब नबी को, क्योंकि नबी तक शैतान की एक्सेस नहीं है कि नबी को ख्याल है और नबी के पता नहीं शैतानी वसवसा ना हो, ऐसा नहीं होता। जिस तरह हमें अपने इंसान होने का यकीन है, नबी को इसी तरह अपने नबी होने का यकीन होता है। यानी हमें कोई लाख दलीलें दे के नहीं साहब आप इंसान नहीं हैं, हम पलट कर उसे कोई दलील ना दे सके, कायल ना कर सके मैं इंसान हूं, लेकिन मेरा अपना यकीन उससे मुतजलजल नहीं होगा। इसी तरह नबी को अपनी नबूवत का यकीन होता है, जो ख्याल उसे आता है उस ख्याल को उसे यकीन होता है कि अल्लाह की तरफ से है, क्योंकि शैतान कोई ख्याल नबी के दिल में डाल नहीं सकता। अच्छा फिर उसमें
जो ख्याल आता है, यानी जो दीन के लिहाज से जो हुजूर बताते हैं, वो आप जैसे बैतुल मकदस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने का हुक्म है, कुरान में कहीं भी नहीं, लेकिन अल्लाह पाक फरमाते हैं मैंने ये किया, वमा जअलना क़िबलत अल्लती कुंत अलैहा, और नहीं ठहराया हमने उस किबले को जिस पर आप पहले थे, किबला नहीं ठहराया, इल्ला लिनअलम मन यत्तबिउर रसूल, मगर सिर्फ इसलिए कि हम ये देखें कि कौन रसूल की पैरवी करता है। रसूल से सबूत नहीं मांगा जाता, यानी हुजूर ने कहा कि भाई अल्लाह पाक ने जो है वो बैतुल मकदस किबला बना दिए और उधर मुंह करके नमाज पढ़ रहे, तो किसी ने नहीं कहा कि सरकार ये अपने बाप दादा का बैतुल्ला छोड़ के बैतुल मकदस की तरह मुंह कर रहे, कोई सबूत तो दें, नमाजें नमाज का मसला है ना, आप सबूत तो दें कि अल्लाह ने ही कहा, नबी से सबूत नहीं मांगा, नबी के कौल पर एतबार किया जाता है। तो अल्लाह पाक ने कहा कि ये हमने ठहराया था, मगर वो हुक्म जो है वो कुरान में मौजूद नहीं है। फवल्लु वजूहकुम इला बैतुल मक़दस, कोई हुक्म मौजूद नहीं, ठहरा दिया, हो गया। फिर जब ये हुआ मामला और किबला बदली हुआ, तो यहूद ने कहना शुरू कर दिया, लो जनाब जो पहले नमाज उधर पड़ी थी उनका क्या बना जी। तो अल्लाह ने कहा कि वमा कान अल्लाहु लियुदीअ ईमानकुम, अल्लाह पाक तुम्हारे ईमान जाया करने वाला नहीं है। मकसद क्या है? अल्लाह पाक तुम्हारी नमाजें जाया करने वाला नहीं है। ईमान और नमाज एक ही चीज के दो नाम है। मन अलादु बैनना व बैनहुमुस्सला, हमारे और काफरों के दरमियान नमाज का फर्क है। मन तरकहा फकद कफरा, जिसने इसको छोड़ दिया उसने कुफर कर दिया। इसलिए मैं कहता हूं कि आपने सुबह की नमाज पढ़ी है, आपने अपना ईमान रिन्यू करवा लिया जोर की नमाज तक, जोर की पढ़ेंगे तो आप मोमिन हैं, नहीं पढ़ेंगे शनाख्ती कार्ड पे पासपोर्ट पे आप मुस्लिम होंगे, लेकिन कब्र वाले जो पताका चेक करेंगे पता चलेगा एक्सपायर, इसकी तामीम हुई हुई है, जोर से ये फरार है अल्लाह के बंदों में से, ईमान खत्म हो गया, रिन्यू नहीं हुआ, और उसमें ग्रेस पीरियड भी कोई नहीं है, इसलिए कि जिंदगी का पता कोई नहीं कब खत्म हो जाएगी। तो अल्लाह फरमा वमा कान अल्लाह लियुदीअ ईमानकुम, अल्लाह तुम्हारे ईमान जाया करने वाला नहीं है कि तुम इधर से उधर नमाजों में फेरता रहे, यानी अल्लाह तुम्हारी नमाजें जाया करने वाला नहीं है। तो नमाज और ईमान ये लाजम मलजूम है, गुनाहगार तो हम हैं, लेकिन कम अज कम नमाज के लिए कोई गुंजाइश नहीं है कि कोई बंदा ना पढ़े। खैर, इन हुआ इल्ला वाहयुन यूहा, वो वही की किसी ना किसी किस्म से उस वक्त इस्तफादा कर रहे होते हैं रसूल, यानी रसूल से ये नहीं कहा जा सकता नहीं जी लाजम वो कुरान में नाजुल होगी, लिखवाई जाएगी तो हम मानेंगे, नहीं, रसूल जो बात तुम्हें कह रहे हैं, मा आताकुम रसूल फखुजू, जो भी तुम्हें रसूल दे रहे हैं ले लो, व मा नहाकुम अन्हु फंतहु, और जिससे तुम्हें रोक रहे हैं उससे बाज आ जाओ। तो हम मुतालबा नहीं कर सकते कि नहीं जी इस किस्म की वही आएगी तो हम मानेंगे। इन हुआ इल्ला वाहयुन यूहा, वही की किसी ना किसी किस्म तक उनकी एक्सेस होती है तो ये बात करते। अल्लामहु शदीदुल कुवा, वो कहते थे कि जी फलां जो गुलाम है वो इनको पढ़ाता है, हुजूर को सिखाता है। सूरह फुरकान में आप देखेंगे कि वो कहते हैं कि असातीरुल अव्वलीन अल्लजी इक्ततबहा, वो जो पहलों की कहानियां किस्से हैं बनी इसराइल के, इसराइलियात के, वो ये जब आप सूरह यूसुफ हो गई और वो बनी इसराइल हो गई, तो सारे वाक्यात जब वो आते हैं बनी इसराइल के, कहते हैं ये तो पुरानों की कहानियां, एक गुलाम है इनका, वो इनको रात को पढ़ाता है, और हिया तुमला अलैहि बुकरा तनवासीला, वो किस्तों में जैसे डाइजेस्ट में किस्तें आती हैं इसी तरह वो इनको किस्तों में पढ़ा रहा है और ये किस्तों में हमको सुना रहे हैं। तो फरमाया लिसानुल्लज़ी युल्हिदीन युल्हिदून इलैही अअजमीयुन, जिसकी तरफ ये इल्जाम लगाते हैं कि हुजूर को सिखाता है उसकी जुबान तो अजमी है। एक अजमी कितना भी मास्टर हो जाए, एक पाकिस्तानी कितना भी अंग्रेज हो जाए, अंग्रेजों को पढ़ाए वो इंग्लिश लिटरेचर में ट्रिपल जो है वो मास्टर कर ले, लेकिन जब वो बोलता है तो पता चल जाता पाकिस्तानी, ग्रामेटिकली वो कितना भी अंग्रेज बन जाए, लेकिन एक अनपढ़ अंग्रेज ट्रक चलाने वाला और वो पता चल जाता कि भाई ये पाकिस्तान का माल है। अजमी कितना भी अरबी सीख जाए लेकिन जब वो बोलता है तो कहीं ना कहीं डंडी मार जाता। हमें ये लबनानी फलस्तीनी एक जैसी जुबान बोलते नजर आते हैं, वो जो लबनान में पैदा हुए फलस्तीनी कैंपों में, लबनानियों को पता चल जाता, उनके कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिनसे पता चल जाता कि ये फलस्तीनी है लबनानी नहीं।
تو فرمایا کہ لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی وہذا لسان عربی مبین, جس کا تم الزام لگاتے ہو وہ پڑھاتا ہے ان کو, وہ تو اجمی ہے, اور یہ لسان عربی مبین ہے, تمہارا باپ بھی اس جیسی نہیں بنا کے لا سکتا. بڑے عقل مند بنتے ہو تم, الزام لگاتے ہو تھوڑی سی عقل چاہیے, یعنی کہ الزام لگانا تھا تو کسی عربی کا لگاتے تم. تو وہ کہتے تھے کہ یہ تم لا علیہ بکرتن و اصیلہ, یہ صبح شام ان کو پڑھائی جاتی ہیں. کہا گیا کہ نہیں, ان کو بڑے طاقتور نے پڑھایا ہے, کوئی غلام نہیں پڑھا رہا, علامہ شدید القوا, بڑا ہی طاقتور ہے وہ, یعنی کہ بریلی امین جس خطے کو تباہ کرنے کا حکم اللہ پاک دیتے تھے, وہ ایسے کر کے وہ ہاتھ اس کے نیچے دیتے پورے خطے کو پلٹ دیتے. یہ حال دیکھیں آپ ڈیڈ سی کا جا کے, یہ وہ شدید القوا ہے. زو مر رتن, اور وہ پیدائشی ہے, پیدائشی طاقتور بنایا گیا ہے, ایسا نہیں ہماری طرح وہ جبرائیل امین یا فرشتے, ہماری طرح بچے پیدا نہیں ہوتے, بنٹے کھیلتے رہتے ہیں, بعد میں پھر وہ گلی ڈنڈا, اور بعد میں پھر وہ جوان ہوئے, ایسا نہیں ہے. وہ فوراً انسٹنٹ کریشن ہوتی ہے, اسپونٹینیسلی وہ پیدا ہوتے ہیں اللہ پاک کے کلمہ کن سے, اور جتنے پیدا ہونے وہ پیدا ہو گئے ہیں. بھائی ایک وقت اللہ پاک نے کن کہا اور وہ جتنی تعداد میں اللہ چاہتا تھا فرشتے بن گئے, اور جس کی جتنے وولٹیج تھے جتنے امپیئرز تھے وہ سارے اس کے اسی وقت طے ہو گئے, وہ ترقی کر کے نہیں بنے ہماری طرح. تو فرمایا کہ زو مرہ, وہ شروع سے یہ طاقتور پیدا کیا گیا تھا, ایسا نہیں کہ کمزور تھا تو ان کو جن چڑھ گیا تھا, ایسا بھی نہیں کہ کسی زمانے میں جبرائیل کمزور تھے اور کوئی جن اس زمانے میں چمٹ گیا تھا اور اس نے اندر ان کی ویب سائٹ بنا لی اپنی اور ان تک آ سکتا ہے, ان تک کسی کی رسائی ممکن نہیں. فاستوا, پھر وہ ظاہر ہوا, اصل میں استوا آپ نے اللہ پاک الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہوا. تو وہ مستوی ہونا ہم بعض لوگ اس طرح سمجھتے ہیں جس طرح ہم یہ چوکڑی مار کے بیٹھے ہیں مسلح پہ, اس طرح اللہ عرش پہ بیٹھا, ایسا نہیں, وہ اپنی شان سے بیٹھا ہے, ہم نہیں جانتے کیسے بیٹھا, یعنی ہماری طرح وہ چوکڑی مار کے نہیں بیٹھا. استوا اس کا نام نہیں, استوا کا نام ہے کنسنٹریٹ ہونا کسی جگہ. اس نے عرش کو, چونکہ بادشاہوں کا عرش ہوتا ہے اس لیے وہ اپنے آپ کو عرش کی طرف منسوب کرتا ہے اللہ پاک, اسے کوئی عرش کی ضرورت نہیں, نہ وہ ہماری طرح بیٹھتا ہے, نہ ہماری طرح کھڑا ہوتا ہے, نہ ہماری طرح لیٹتا ہے, نہ ہماری طرح چلتا ہے, نہ ہماری طرح سنتا ہے, نہ ہماری طرح دیکھتا ہے, نہ ہماری طرح بولتا ہے. وہ اس کے ہونٹ ہل کے آواز کے اپس اینڈ ڈاؤن سے لفظ نہیں بنتا, اس کی کوئی چیز بھی ہم جیسی نہیں ہے, لیسا کا مثل ہی شئی, ہم جیسی نہیں, اس کی مثل بھی کوئی نہیں. لہذا ہم اس کو, استوا کا مطلب ہے کسی جگہ کسی کا کنسنٹریٹ ہو جانا, ظاہر ہو جانا. تو عرش پہ یوں سمجھ لیں کہ وہ اس طرح جس کے آپ کی اسکرین پہ کوئی چیز آ رہی ہوتی ہے عرش پہ وہ آ گئے, ہم تعین نہیں کرتے عرش پہ بیٹھا ہوا, اس نے عرش کو رونق بخشی ہے جسے کہیں گے, اور وہ اس کی شان بھی اپنے طریقے سے اس نے بخشا, ہمیں پتہ نہیں اس کی کون کا کیفیت کا پتہ نہیں. یہ وہی ہے, وہ ظاہر ہوئے جبرائیل امین, فستوا وہ ظاہر ہوئے, استوا کہاں ہوئے, بالافق الاعلی, افق کے اعلی جو اوپر والا حصہ تھا اس پر وہ نمودار ہوئے, ظاہر ہوئے, اور اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہیں دیکھنے دیا. جبرائیل نے اپنا آپ دکھا دیا, اللہ نے حجابات حضور پر سے ہٹا دیے اور آپ نے جبرائیل کو دیکھا, اور حضور فرماتے ہیں کہ حالت یہ تھی کہ پورا آسمان جبرائیل سے بھرا ہوا تھا, 70,000 پر ہیں جبرائیل امین کا, لیکن وہ داہیہ قلبی کی شکل میں, وہ حدیث جبریل ہے نا, بڑی پیاری حدیث, عام انسان کی شکل میں آئے ہیں وہ, لیکن اصل جو صورت ہے حضور نے دو دفعہ جبرائیل کی دیکھی, ایک سدرۃ المنتہا پر جس کا ذکر آ گیا ہے, ایک وہ جو پہلی دفعہ محلہ اجیاد میں, وہ اجیاد نفق ہے نا جو سرنگیں مینا کی طرف جاتی ہیں, وہ اجیاد محلے کی, تو وہاں دوپہر کے وقت, جب دوپہر کا وقت آرام کا وقت ہوتا ہے, آپ کو پتہ دیہاتی سارے ریسٹ کر رہے ہوتے ہیں اس وقت, تو اس وقت حضور کو جبرائیل امین نظر آئے محلہ اجیاد میں, اور حضور غش کھا گئے, جب پہلی دفعہ آپ نے دیکھا جبرائیل کو آپ کو غشی آ گئی اس حالت میں, تو کہا کہ انہوں نے ان کو دیکھا, یہ اصل میں راوی کی ملاقات ثابت کی جا رہی ہے کہ حضور کو وہم نہیں ہوتا, بلکہ واقعتاً جبرائیل نام کا ایک بندہ ہے, بڑا ہی طاقتور ہے,
और उसकी हुजूर से दो दफा उनकी असल शक्ल में मुलाकात हुई। ये भी कोई कह रहा है जी जिन बन के आ गया कोई और शक्ल कर गया, नहीं, असल शक्ल में इन्होंने देखा। उसके बाद हुजूर पहचान लेते थे, यानी जिब्राइल जिस शक्ल में भी आते थे हुजूर पहचान लेते थे। इवन के नमाज के दौरान एक साहब ने समय अल्लाहु लिमन हमदा के बाद पढ़ा रब्बना लकल हम्दु हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी, तो नमाज के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कलमात किसने कहे हैं। हुजूर ने किसी को नहीं बताया कि सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक ये पढ़नी है तुमने। हुजूर से सवाल किया गया कि आप जब पहली दफा अल्लाह अकबर करते हैं तकबीर तहरीमा और फिर सूरह फातिहा के दरमियान खामोश रहते हैं, कुछ पढ़ते हैं आप अंदर ही अंदर, वो क्या है? फिर हुजूर ने कहा मैं ये पढ़ता, यानी हुजूर ने हाफिज साहब की तरह कोई क्लास नहीं लगाई कि भाई ये छह कलमे हैं, ये दो ईमान की सिफतें हैं और ये इस तरह का मसला नहीं। पूछा उन्होंने कि सजदे में आप क्या पढ़ते हैं? अल्लाह के रसूल का ये पढ़ता हूं। सजदों के दरमियान आप अल्लाह के रसूल क्या पढ़ते हैं? फरमाया मैं ये पढ़ता हूं। अगर साहबा ना पूछते, इसका मतलब है कि इन चीजों की कोई ऐसी अहमियत नहीं है कि जिसकी वजह से नमाज का होना या ना होना तय हो। अगर इसका ताल्लुक नमाज के होने या ना होने से होता हुजूर जरूर बताते कि भाई ये इस तरह से करो, ये इस तरह से करो। ये तो अल्लाह की तारीफ है, जो हुजूर की जुबान अरबी थी हुजूर अरबी में करते थे, अगर इब्रानी रसूल होते तो वह इब्रानी में करते। यानी मकसद यह था कि पहला सेगमेंट जो है वो अल्लाह की तारीफ का है, यह है। फिर उसके बाद आगे हमारी अपनी दुआ आगे सूरह फातिहा। सुम्मा दना फतदल्ला, फिर वो करीब हुआ, पहले तो उफक पे थे फिर वो हुजूर के करीब हुए। फकान काब कौसैन औ अदना, काब कौस, कौस कहते ना जो वो कमान जो होती है उसको, तो उसके अरब जब किसी की मिसाल दिया करते थे क्लोजनेस की तो वो कहा करते थे कि फलां तो मिसल काब कौसैन, ये जैसे हमारे कहते लंगोटिया यार है तकर्रब। तो ये जब मिलते थे आपस में तो अब तो नाक लड़ाते हैं, ये कौस हाथ में इसके पास तीर कमान और ये उनके पास हर वक्त रहता ही था, ये उनका क्लाशनकोफ थी उस जमाने की। तो वो जा रहे हैं और आगे से दूसरा आ रहा है, उसके पास भी तीर है और कमान है, इसके पास भी तीर है और कमान है, तलवार है, डाल लगी हुई चीजें उनके साथ ये होती थी, क्योंकि उस जमाने में कहीं भी कोई भी डाकू मिल सकता था, वो हाजियों को भी लूटते थे, तो हर बंदा अपने दिफा का सामान। अच्छा उसमें ये क्या करते हाथ मिलाते ना, तो अब हाथ कमान को खाली के वो कमान मिलाते थे, कमान के जब दोनों सिरे मिल जाते हैं वो रस्सी वाले जो हैं तांत वाले, तो एक दायरा कंप्लीट हो जाता है उसका पूरा मुकम्मल। ये उसका काबा कौसैन, इसका मतलब है इनके दरमियान कोई फर्क नहीं रहेगा, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया औ अदना, उससे भी करीब, यानी जिस्मानी तौर पे भी हुजूर ने देखा, उनकी सूरत भी देखी और हुजूर की और जबराइल की आपस में सॉफ्टवेयर भी मिलता था, समझ लगी भाई, अंदरूना भी मिलता था, उनका शक्ल भी देख ली और जबराइल के साथ उनकी अंदर की पेयर, वो जो होता है ना आप ब्लूटूथ पेयर करता है डिवाइस को, वो पेयर होगी दोनों की। उसके बाद जबराइल बार दफा आते भी नहीं थे और लाइन मिला देते थे, इधर मैसेज आ जाता भाई ओके करें आप, वही नाजल होने वाली, और हुजूर सामान कर लेते थे, कैफियत तारी हो जाती थी और सबको पता चल जाता कि वही आने वाली। फाओहा इला अब्दिही मा औहा, तो वही की अल्लाह ने अपने बंदे की तरफ जो वही करनी थी, यानी ये तरीका था पहली दफा मुलाकात। मा कज़ब अल-फुआद मा रा, दिल ने जो देखा, आंखों ने जो देखा, दिल ने उसकी तकजीब नहीं की। बाद दफा ऐसा होता है यानी कोई ख्वाब नहीं है, बाद दफा ऐसा बंदा ख्वाब देख रहा था लेकिन दिल नहीं मान रहा होता, ऐसे नहीं हो सकता, ये क्या हो रहा है, बकरी बातें कर रही है ख्वाब में, यार ये क्या हो गया। कहा नहीं, जो देखा वो दिल ने भी देखा, उसकी तस्दीक की आंखों ने भी देखा, अंदर ने भी उसकी तस्दीक की जो बाहर आंखों ने देखा, तो सर की आंखों से भी देखा और कल्ब से भी देखा। अफतुमारूनहु अला मा यरा, क्या तुम उनसे उस बात पर झगड़ते हो जो उन्होंने देख ली है? यानी मसला यह कि वो बास बंदे आते थे ना तो हुजूर को कहते थे कि आपके आप पर साया हो गया है, आपको कि जिन चिमट गया है, वो जो कहते थे ना मजनून, वो मजनून उन मानों में कहते थे,
جس پر جن چڑھ گیا وہ مجنون ہو گیا. وہ پاگل والے معنی میں نہیں کہ چونکہ جن چڑھنے کے نتیجے میں بندہ بویلیاں مارتا ہے ادھر کی بات ادھر کرتا ہے, تو ان معنوں میں مجنون ایک استعارہ ہے. وہ جب حضور کو مجنون کہتے ہیں, یہ ترس کھا کے کہتے تھے کہ اچھے بھلے تھے کہیں اکیلے نکلے دوپہر کو تو عطر شطر لگائی ہوئی ہوگی, جیسے ہمارے یہاں کہتے ہیں نا کہ وہ عطر لگانے سے پریاں آ جاتی ہیں چڑیلیں چڑھ جاتی ہیں تو رات کو نہیں لگانا چاہیے. کہ عطر لگائی ہوگی, ویسے بھی حضور سے خوشبو بہت آتی تھی, ان کے پسینے کی خوشبو عطر سے اچھی تھی. ان کا بس وہ جن عاشق ہو گیا کوئی چڑھ گیا. ایک صاحب آئے اور انہوں نے کہا, دماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, زواد میم الف اور دال, انہوں نے حضور سے کہا کہ بھتیجے میں وہ علاج کرتے تھے جنوں کا, پیسے لیتے تھے. انہوں نے کہا میں تیرا فری میں علاج کر دوں گا. دوپہر کا وقت تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے تھے حرم سے, تو وہ بچے انہوں نے پیچھے لگائے ہوئے تھے چھیڑنے کے لیے, تو آگے سے یہ آگئے اور انہوں نے ڈانٹ ڈپٹ کے وہ بچوں کو بھگا دیا اور حضور سے کہا کہ بھتیجے تم اچھے بھلے معزز آدمی تھے, معزز خاندان کے ہو, یہ کیا تماشا بچے پیچھے لگے ہوئے ہیں, تو اگر تم کہو تو میں تمہارا علاج دور کھڑا ہو کے اس نے بات کی, تو میں تمہارا علاج کر دوں اور فری میں کروں گا بغیر پیسے کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور آپ نے اس سے کہا, آپ نے اپنے دونوں ہاتھ دیوار کے ساتھ پیچھے ٹیک کے دیوار کی ٹیک لگا لی اور آپ نے کہا کہ چچا آپ کی بات ختم ہو گئی, ختم ہو گئی. اس پہ پھر حضور نے پڑھا, ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. انہوں نے کہا بھتیجے پھر پڑھو, حضور نے پھر پورا پڑھا, ان کا بھتیجے پھر پڑھو, ان کا بھتیجے مجھے مسلمان کر لو. تو وہ جو کہتے تھے مجنون, وہ ان معنوں میں کہتے تھے کہ کوئی جن چڑھ گیا, لحاظ تو کہا کہ تم انہیں یقین دلاتے پھرتے ہو کہ تمہیں جن چڑھ گیا ہے, جبکہ ان کے قلب, ان کے شعور, ان کے دل و دماغ کو یہ پتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں, تو یہ تمہارے وسوسے ڈالنے سے یا تمہارے انکار کرنے سے وہ شک میں مبتلا کبھی بھی نہیں ہو سکتے کہ وہ رسول نہیں ہیں. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى, انہوں نے تو اس کو ایک اور بار بھی دیکھا ہوا ہے, عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَحَى, سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى کے پاس. یہ سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى جو ہے یہ عالم امر اور عالم خلق کا بارڈر ہے, اور جس طرح بارڈر پہ آپ کو پتا ہے ایک بہت عظیم الشان بلڈنگ بنائی جاتی ہے جہاں آپ کے پاسپورٹ چیک ہوتے ہیں اور انٹری لگتی ہے اور آپ کا ایگزٹ لگتا ہے, اسی طرح یہ سدرۃ المنتہا وہ عظیم الشان درخت ہے جو سونے کی طرح کا بنا ہوا, ایسے چمکتا ہے جیسے سونے کا بنا ہوا, اور اس کے بیر جو ہیں وہ حضور نے فرمایا کہ فلاں علاقے کے مٹکوں کی طرح ہیں, جو بڑے بڑے مٹکے ان کے مشہور تھے پانی کے, تو اتنے اتنے بڑے ہیں, سونے کے پتنگے اس پہ ہر وقت اڑتے رہتے ہیں, بڑی عظیم شان کوئی چیز ہوگی جس کا اللہ نے ذکر کیا. ہمارا تعلق, ہمارے اعمال کا تعلق اور فرشتوں کا تعلق اس جگہ سے ہے, اس سے آگے کوئی نہیں جاتا, نہ کوئی گیا ہے. احکامات سدرۃ المنتہا پر پہنچا دیے جاتے ہیں, وہاں سے وصول کر لیے جاتے ہیں, اور جہاں جہاں جو کرنا ہے, بندے مارنے ہیں, رزق زیادہ کرنا ہے, مصیبت بھیجنی ہے, سارا کوئی ڈیٹا وہاں سے وہ لے لیتے ہیں فرشتے جو کرنا ہے. ہمارے اعمال جا کر وہاں رکھ دیے جاتے ہیں, وہ وہاں سے لے لیے جاتے ہیں, اس طرف جو ہے وہ چلے جاتے ہیں, لیکن عالم امر اور عالم خلق کی بارڈر جو ہے وہ سدرۃ المنتہا. جیسے ایک ڈیڈ پوائنٹ ہوتا ہے جس میں آپ کو گاڑی نظر نہیں آتی, ہوتی ہے مگر وہ نظر نہیں آتی, اسی طرح اس سے آگے ڈیڈ پوائنٹ. مخلوق اگر ایک قدم ادھر رکھ دے تو نتھنگ, ختم ہو جاتی. مخلوق عالم خلق میں رہے, عالم خلق کے ساتھ ہمارا تعلق ہے, جو ہی ہم عالم خلق سے نکلیں گے ختم ہو جائے گا معاملہ. وہ ہے سدرۃ المنتہا. وہاں جب حضور نے اصرار کیا جبرائیل سے معراج کی رات میں کہ اتنے تو تم چلے آئے اور اب بالکل یہاں سے آگے تم مجھے اکیلا بھیج رہے ہو, تو کیا کوئی دوست اپنے دوست کو اس طرح تھوڑی چھوڑتا ہے اس قسم کی سچویشن میں,
तो जिब्राइल ने एक कदम बढ़ाया, हुजूर ने देखा ना, हुजूर ने उसको जिब्राइल को अपनी असली हालत में दो दफा देखा, एक दफा वहां अजियाद में, दूसरी दफा सिदरतुल मुंतहा पर, जब हुजूर ने इसरार किया उसने एक कदम उठाया और हुजूर फरमाते हैं कि मैंने उसको नमक की तरह गुलते देखा, यहां तक कि वो कल असफूर, वो चिड़िया की तरह हो गया, छोटा सा परिंदा बन गया, और उस वक्त उसने कहा कि अगर मैंने एक कदम उठा दिया मैं खत्म हो जाऊंगा, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से आगे गए। यानी ये दी एंड था किसका, नूरियों के सरदार का, जिब्राइल कोई आम चीज नहीं है, सब फरिश्तों में ताकतवर फरिश्ता है, उसकी आप समझ लें कि वो एंड था, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो वहां से आगे गए। इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि जिब्राइल क्या है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो कहते हैं ना कि जी हुजूर इंसान नहीं थे, बशर नहीं थे, क्या थे, हुजूर से ऊपर सिर्फ अल्लाह है, बशर नहीं थे तो खुदा थे, हुजूर से नीचे फरिश्ते हैं और फरिश्ते इंसान से कमतर मखलूक है, वो रब के नायब नहीं है, रब का नायब इंसान है, उनमें वो वाली रूह नहीं है जो आदम में डाली गई, वो इरादे और तखलीक की मालिक रूह उनके अंदर नहीं है। यानी तुम हुजूर को उस जगह से हिला सकते ही नहीं जहां वो हैं, ऊपर चढ़ाओगे तो खुदा बना दोगे काफर हो जाओगे, उनसे नीचे आओगे इंसानों में से निकालोगे तो इंसानियत के पास रहेगा क्या, मसला ये इंसानियत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो फख्र करती है, वाम में से उन्हें अपने में से निकाल दोगे तो उनके मुकाम से गिरा दोगे, बढ़ाओगे नहीं। वो जो फारसी में कहा जाता कि बाद अज खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर, या हमने अपने बड़ों से सुना है कि फकत अल्लाह ही उनसे बड़ा है, उससे ऊपर करोगे वो ग्रेड होते हैं ना, वन वन और वन टू और वन, इससे ऊपर ग्रेड दोगे तो खुदा बना दोगे, इसलिए कि खुदा से इमीडिएट नीचे वो है, वाइस प्रेसिडेंट को आप प्रेसिडेंट ही बनाओगे ना, तो इसलिए हुजूर के मुकाम का तायुन हम नहीं कर सकते, वो शारे हैं, कानून साज हैं, हमें शरीयत उनसे मिली है, शरीयत का वाहिद सोर्स मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिंगल सोर्स ऑफ शरीयत। हमें कुरान किससे मिला है, जिब्राइल से नहीं मिला, हमें कुरान भी उसी से मिला है जिनसे सुन्नत मिली, हमने उनकी आवाज में सुना है, जिब्राइल से किसी ने नहीं सुना। यानी दीन का दो सोर्स नहीं, किताब और सुन्नत सोर्स हैं, लेकिन उनका जो देने वाला है इन दोनों का सोर्स मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुफ्ताए वो गुफ्ताए अल्लाह बुवद, उनका फरमाया हुआ अल्लाह का फरमाया हुआ, तो हम उनके मुकाम का, इसीलिए मैं कहता हूं कि आप जब भी किसी से मुतल्लिक कोई राय देते हैं तो आप उस फन से वाकिफ होते हैं तो राय देते हैं, हमेशा किसी के शॉट पर किसी बैट्समैन से पूछा जाता है जो जेनियस होता है कि इस शॉट पे आप क्या कहते हैं, हमेशा किसी की बॉल पे किसी बॉलर से पूछा जाता है, फास्ट बॉल पे फास्ट बॉलर से पूछा जाता है कि इस बॉल के बारे में आप क्या कहते हैं, कैसी थी, वही दे सकता है ना अपनी राय, और वो उससे अच्छा होना चाहिए। हुजूर के बारे में हम क्या राय दे सकते हैं, मुमकिन नबी तक नहीं हुजूर के बारे में राय दे सकते, इसलिए कि कोई हुजूर से अफजल होगा तो राय देगा ना कि भाई ये ऐसा ऐसा है, हुजूर के ऊपर तो सिर्फ अल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकी अंबिया देखो पत्तों की तरह निकले हुए, इस शजराए तैयबा का फूल है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखें अल्लाह पाक तारीफ कैसे करते हैं, इंद सिदरतुल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मावा, इसी सिदरतुल मुंतहा के पास ही जन्नत है, आलमे खल्क है ना, जन्नत भी सिदरतुल मुंतहा के इस तरफ है, जहन्नम भी वही है, आलमे खल्क के इस तरफ है, सिदरतुल मुंतहा से आगे दायरतुल खासा है, अमर ही अमर है, खल्क इस तरफ है, इंदहा जन्नतुल मावा,
इज यक्ष सिद्रा था मा यक्ष, जब ढांपा हुआ था सिद्रा को जिस चीज ने ढांपा हुआ, यानी अल्लाह पाक ने चिरागाह किया हुआ था ना अपने नबी के लिए। वो दरख्त तो जाहिर है दरख्त, वहां तो सिद्रतुल मुंतहा तो हमेशा से थी ना वहां पे, लेकिन उस दिन वो कौन सी चीज थी जो ढांप रही थी सिद्रतुल मुंतहा को? तो उन्होंने फरमाया कि वो चमकते हुए सोने जैसे बल्ब होते हैं, इस तरह के परिंदे थे, पतंगे थे सोने के जो चमक रहे थे, और उन्होंने घेरा हुआ था उस पर उस दिन उसको। बाद मुफस्सरीन कहते हैं असल में फरिश्ते थे जो उन पतंगों की सूरत में थे। मा ज़ागा अल-बसर व मा तगा। अब आप देखें मक्के जैसी बस्ती से अल्लाह के रसूल उठ कर गए हैं, कोई न्यूयॉर्क या वाशिंगटन की चमक दमक वाले प्लाजे और वो मैनहट्टन का एरिया और इनसे नहीं, देहात है, बिजली कोई नहीं है, झाड़ियां हैं, दिन भर बकरी चराते हैं। एक दफा एक साहब से आपने कहा कि क्या काम, उनका जी बकरियां चराता हूं। आपने फरमाया बेरियां खाते हो? हुजूर ने बकरियां चराई हुई थी ना, तो उनका जी खाता हूं। आपने फरमाया फलां फलां किस्म की मत खाया करो, उनसे बुखार हो जाता है। तो उनका कि हुजूर आपको कैसे बता? उन्होंने कहा मैं बकरियां चराया करता था, बेरियां खाया, मुझे पता है फलां किस्म की गला पकड़ लेती हैं, फलां से बुखार हो जाता है, और फलां वाली ठीक है उस किस्म की खाया करो। तो वहां से उठकर हुजूर गए, खालके कायनात ने सजाया होगा, और जाहिर जो सजाता है शेख सजाते हैं तो अपने पैसे के हिसाब से सजाते हैं, हम अपने घर में चिरागन करते हैं अपनी हस्ती के मुताबिक करते हैं। खालके कायनात ने सजाया होगा तो किस तरह सजाया होगा, यानी जिनको खुद अल्लाह पाक कहता है लकद रआ मिन आयात रब्बिहिल कुबरा, उस दिन मेरे नबी ने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी, लेकिन किस शान से देखी, कितना तहम्मुल है आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर, और कितनी मैच्योरिटी है, और कितने सोबर हैं कि आपने उन निशानियों को यूं देखा है जैसे मक्के में रुलती रहती। मसला यह है अल्लाह क्यों प्यार आया अल्लाह को कि उन निशानियों में खोए नहीं हुजूर। आप जब जाते हैं किसी बड़े मॉल के अंदर तो आप भूल जाते खरीदने के आए थे और चीजों में फंस जाते हैं। मैं एकदम पुराना वो पीआईए का हमदार रोड पे नया दफ्तर बना था, नया उन्होंने उसको डेकोरेट किया था, तो जो ही गेट खोलो अंदर जाओ तो एक कादावर एयर होस्टेस उन्होंने बनाई हुई थी, उन्हें पर्स डाला हुआ था, बिल्कुल सेम पता चलता था कि औरत है, और जो ही दरवाजे से अंदर जाओ वो सामने बिल्कुल खड़ी थी। मैं अंदर गया, मैंने कहा सलाम अलैकुम, मैंने समझाओ वो एयर होस्टेस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बड़ी बड़ी निशानियों को अल्लाह पाक फरमाता है कि ऐसे नजर डाली है और फिर दूसरी दफा देखा ही नहीं, जरा मुतासर नहीं हुआ। मा ज़ागल बसर, आंख चुंदिया ही नहीं, चुंदिया कि फटी की फटी रह गई, ये क्या बला है? मा ज़ागल बसर, जरा आंख की पुतली चौड़ी भी नहीं हुई कि दिलचस्पी से देखूं उसको। वह मा तगा, और ना ही आंख सरकश हुई। सरकशी ये होती है कि एक चीज को आपने देखना है भाई, आप होता है ना कि भाई बंदा देखा कि मियां बीवी आ रहे हैं या जा रहे हैं, तो देखा दोनों है, आपका दोस्त भी हो तो आप अवॉइड करते हैं कि आप उस वक्त उससे कोई इंटरेक्ट ना करें, लेकिन बहुत लोग यूं देखना शुरू कर जाते हैं जैसे अम्मा लगती है उसकी, नजर ही नहीं हटती उसको, वो भाई बूथा उधर कर रहे, कोई शराफत है कि भाई देखा मियां बीवी जा रहे हैं या गाड़ी में बैठे हुए तो बस नजर जम गई तो जम ही गई है, दिल करता बाहर निकले चपेड़ मारे उसके मुंह पर। यह होती है नजर की तुगयानी, जो चीज नहीं देखनी उसको देखना है, और देखना है तो फिर देखते ही चले जाना है, यह ऐसा लाभ आंखों का, और इसका हिसाब देना पड़े। यह है खयानत, यालम खयानत अलायुन, वो आंखों की खयानत को भी जानता है। तो अल्लाह पाक फरमाता है ना मेरे नबी की जागल बसर, आंख चुंदियाई, ताज्जुब हुआ कि ये क्या बला है, ना ही सरकशी की कि एक चीज को देखा और फिर देखते रहे, नबी की नजर सिर्फ मुतलाशी रही उसकी जिसने बुलाया था वो कहां, ये है बात। मा जागल बसर व मा तगा लकद रहा मिन आयात रब्बिहिल कुबरा, हमने भी अपनी बड़ी बड़ी निशानियों के ढेर लगा दिए थे मगर मेरे नबी ने किसी को अहमियत ही नहीं दी, यह है असल चीज। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगला इंशाअल्लाह।